हम महिला विभाग जमात हिंद से है अभी जो दो से तीन साल की बच्चियों का बदलापुर थाने में अभी रेप अटैम्प हुआ है और बच्चियाँ स्कूल में मॉलेस्ट हुई है और जो कर्नाटक में जो सॉरी कोलकाता में जो अभी रेप और मर्डर हुआ है इतनी बुरी तरीके से एक ट्रेनी डॉक्टर का आज मेडिकल कॉलेज में हम सब ये चाहते हैं कि इंसाफ हो और कानून हमें इंसाफ दे और हमारी बच्चियों को स्कूल कॉलेजेस में हाई टाइट सिक्योरिटी का बंदोबस्त मिले ताकि हमारे बच्चों के साथ ऐसा कुछ ना हो आगे और हम पुलिस ऑफिसर से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि हम सबको मतलब जब एफ़ हो तो एफ़ में देरी ना करें और इन्वेस्टिगेशन में जल्द से जल्द स्टार्ट कर दें okay. हम महिला विभाग से हैं हम जमात इस्लामी गिल से हैं गोपर्धन तालुका और अभी जो ये केस हुआ है बदलापुर डिस्ट्रिक्ट थाने में जो दो से तीन से चालीस साल की बच्चियों के साथ केस हुआ है रेप और रेप अटेंट हुआ है उन और वो स्कूल में मोलस्ट हुई है और जो कोलकाता में आगे कर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनिंग डॉक्टर के साथ इतनी बुरी तरीके से रेप और मर्डर हुआ है उस पर हम सबको इंसाफ चाहिए और हम चाहते हैं कि कानून हमें इंसाफ दे और हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आगे जो स्कूल में बच्चियाँ पढ़ रही है स्कूल और कॉलेजेस में तो हमें वहाँ पर हमारे बच्चियाँ हाई टाइप सिक्योरिटी में रहे ताकि हम मतलब हमारे बच्चियों को सिक्योरिटी मिले और आगे ऐसा कुछ तो तो ना हो हम पुलिस ऑफिसर से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि वो एफ में देरी ना करे। और जल जल करें और जल्द से जल्द इन्वेस्टिगेशन शुरू करें और ऐसे लोगों को सजा दें ऐसे अपराधियों को सजा दें जब महिला वर्ग है तो सर्व महिला वर्ग आज तो एकत्रित कारण नियुक्त आहोत की आपल्या भारत देशामध्ये ज्या घटना घडत आहे या घटनामुळे पूर्ण देश हडतळलेला आहे आणि त्याचबरोबर देश असल्या असल्याकारणाने जे महिला वर्ग आहे हा सर्व महिला वर्ग फार चिंतित झालेला आहे कारण आज आपल्या मुली सुरक्षित नाही आहे त्या कारणाने सर्वच लोकांच्या मनामध्ये हळहळ व्यक्त होत आहे आज जर कोणी अन्याय करत असतील मुला मुलींवर तर अशा लोकांना शासनाने परत अशी कारवाई करावी की परत तो गुणाकुणी करण्याची हिंमत करणार नाही जो आपण कोलकात्यामध्ये झालेली घटना बघतो आणि बदलापूरमध्ये छोटी मुलगी जर अशा लहान सुद्धा या लोकांच्या मनामध्ये दया आणि प्रेम ममता स्नेह जर नसेल तर अशा निराधारांना भर चौकामध्ये त्यांना कडी शिक्षा झाली पाहिजे कारण त्या शिक्षेमुळे पूर्ण ज्या वाईट वृत्तीला जे लोक प्रे प्रोत्साहन करतात ते कधीही असं कार्य करणार नाही अशी शिक्षा ही जरूर झाली पाहिजे त्यासाठी आज आम्ही सर्व महिला इथं जमा झालेलो आहे आणि एज एम साहेबाला आम्ही निवेदन दिलेलं आहे की या गुन्हेगाराला लवकरात लवकर अशी जी शिक्षा व्हावी या आमच्या सर्व महिलाच्या वतीने आणि निवेदन देण्यासाठी या ठिकाणी आदर झालेलो आहे धन्यवाद